हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल सुपर मॉम्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम बच्चों के लिए हेल्थ, फूड एंड स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए क्विक एंड इजी होम रेमेडीज शेयर करेंगे। फ्लू सीजन अहेड। सर्दियों का मौसम हरे हरे मटर और लाल लाल गाजर के साथ सर्दी, खांसी और फ्लू जैसी बीमारियां भी लाता है। बच्चों का इस मौसम में हमें खास ध्यान रखना चाहिए। बाहर खेलने कूदने से इन्फेक्शन भी जल्दी फैलता है। ऐसे में थोड़ी सावधानी रखने से हम इन बीमारियों से बच्चों को दूर रख सकते हैं। तो आइए हम कुछ टिप्स दादी नानी के खजानों से लाएं जो हमें सर्दी में खास ध्यान रखने में मदद करेंगी। टिप नंबर 1, अजवाइन कंडे की धुनी। इसमें चाहें तो हम थोड़ा सा लौंग और कपूर भी डाल सकते हैं। यह बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है। सुबह शाम घर में धुनी देने से वायरल और फ्लू रिलेटेड बैक्टीरिया खत्म हो जाते हैं। कंडे को हम थोड़ा सा जलाकर उसके अंदर 2-3 चुटकी अजवाइन को स्प्रिंकल कर सकते हैं और इसको हम पूरे घर में धुनी की तरह धुएं को फैला सकते हैं। इस धुएं को जब हम स्मेल करते हैं तो इससे हमारी जो नाक बंद रहती है, कफ कोल्ड की प्रॉब्लम रहती है, उसके लिए भी ये बहुत इफेक्टिव होता है। टिप नंबर 2, अजवाइन, लौंग और सरसों का तेल। इसके लिए हम 1 बड़ा चम्मच सरसों का तेल लेंगे, आधा चम्मच छोटी चम्मच लगभग हम अजवाइन लेंगे और 2 से 3 लहसुन की गांठ। हम इसे बॉईल कर सकते हैं। बॉईल होने के बाद ठंडा कर कर इसे एक डब्बी में भर लें। इसकी मालिश हम बच्चे को नहाने के बाद और रात को सोने के पहले करेंगे तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा। इसे बच्चों की पकतली में थोड़ा मसला जाता है। हम रात को सोते वक्त बच्चों की पीठ में या छाती पर इसे थोड़ा मसल दें। इससे बच्चों को सर्दी नहीं होती है। हल्का सा इसको नाक की टिप पर एकदम हल्का सा लगा सकते हैं। इससे बच्चों को जो नाक में ब्लॉकेज रहता है, कंजेशन प्रॉब्लम रहती है, वो भी ठीक रहती है। टिप नंबर 3, लहसुन, अदरक और टमाटर का सूप। इसकी रेसिपी हम लोगों ने अपने चैनल पर ऑलरेडी डाली हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। यह बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ठंड के मौसम में यह बच्चों को फ्लू, वायरल, कोल्ड कफ जैसी बीमारियों से दूर रखता है। टिप नंबर 4, जन्म घुटी। यह बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। बादाम, मुलेठी, जायफल, खारक, हल्दी और केसर के साथ हल्का सा दूध डालकर इसे बनाया जाता है। हम इसमें घिसनी पत्थर का उपयोग करेंगे जिसमें हम बादाम, खारक, इन सभी चीज़ों को घिस लेंगे थोड़ा थोड़ा दूध डालकर और बाद में रेडी होने के बाद इसे कुनकुने दूध के साथ बच्चों को देते हैं। इसे सोने के पहले बच्चों को देना चाहिए। यह बहुत इफ़ेक्टिव होती है। लगभग ठंड स्टार्ट होते से हम लोगों को यह रोज़ रात को एक हैबिट बना लेना चाहिए कि बच्चों को दूध पिलाने के पहले हम ये घूटी बनाकर 1 चम्मच उन्हें दें ताकि उनकी बॉडी में यह फ्लू, वायरल रिलेटेड बैक्टीरिया से फाइट करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। मुलेठी गले के लिए बहुत अच्छी होती है। आज जैसे कि आप देख रहे हैं हमने पूरी बादाम घिस ली है। इसमें हम इसमें हल्का सा केसर डालेंगे। केसर और हल्दी स्प्रिंकल कर कर हम इसे और घिसेंगे। जायफल और मुलेठी को हम बहुत थोड़ा घिसते हैं। बादाम लगभग एक पूरी घिस ली जाती है। यह घूटी हम 5 साल तक के बच्चों को सोने के पहले रोज दे सकते हैं। टिप नंबर 5, बादाम, खारक, केसर और हल्दी का दूध। 1 गिलास दूध में लगभग 2 खारक, थोड़ी सी केसर और हल्दी अच्छी तरह उबाल लें। इसे उबालने के बाद थोड़ा कुनकुना होने तक रखें और फिर उसके बाद बच्चों को दें। यह दूध में टेस्ट भी बढ़ाता है और सर्दियों के मौसम में ऐसा दूध बच्चों के लिए बहुत इफ़ेक्टिव होता है और कफ से प्रिवेंट करता है। सर्दियों के मौसम के दौरान बच्चों को सिर्फ दूध न दें,
दूध बच्चों की छाती में कफ की मात्रा को बढ़ाता है। इन छोटी छोटी टिप्स को अगर हम अपने डेली रूटीन में ऐड कर लेंगे तो यकीन मानिए हम अपने बच्चों को सर्दी, खांसी, फ्लू, बैक्टीरिया जैसी बीमारियों से बहुत दूर रख सकते हैं। नॉर्मली सीजनल चेंजेस के कारण बच्चों में सर्दी, खांसी और कफ का होना सामान्य बात है। इन सब से होने वाली प्रॉब्लम्स को इन टिप्स की हेल्प से रिड्यूस किया जा सकता है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और प्लीज़ राइट अस इफ़ यू फेस एनी अदर प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू इन्फेंट्स so that we can try to get the best possible solutions for you. Thank you. Happy winters.